भैया, आज 2 दिन हो गए हैं। लास्ट जब सिस्टम अपन ने असेंबल किया था उसके बाद हालत थोड़ी ज़्यादा अपनी ख़राब हो गई, फीवर एंड कोल्ड कुछ ज़्यादा ही हो गया था। बट आज थोड़ा बेटर फील हो रहा है, तो आज हम अपना सिस्टम वापस से जमाएंगे। और कुछ उस दिन प्रॉब्लम भी थी, यूपीएस जो था उसका पावर सॉकेट टूटा हुआ था, तो वो मैं एक चेंज करके लाया हूँ। और रूम में मेरे जो है बस एक ही 16 एम्पेयर का सॉकेट था, तो वो मुझे चेंज कराने थे। तो आज इलेक्ट्रिशियन आज आया, तो वो भी हमने आज काम करा लिया। तो अब कहानी ये है, जो पुराना सेटअप था वो मैंने भी यहाँ से हटा दिया है। अभी ये अपना है नया कैबिनेट, ये है नया मॉनिटर, दूसरा भी अपन को ओपन करना है। जो मेरा पुराना सिस्टम था वो मैंने साइड में रख दिया है, तो अगर इन केस मुझे उससे कुछ वर्क करना है तो इस मॉनिटर का HDMI मैं उसमें अभी के लिए लगा दूंगा। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अपने पास स्पेस की थोड़ी सी भी दिक्कत है, स्पेशली टेबल की दिक्कत है। टेबल अपने पास एक ही है और ताम झाम कुछ ज़्यादा ही अपन ने जमा कर लिया है, तो अब एक टेबल का जुगाड़ करना पड़ेगा। तो वो अब खैर बात की बात है, अभी सिस्टम कर लें और फिर टेबल भी आ ही जाएगी, बनवा लेंगे, ले लेंगे, देखी जाएगी क्या करना है। अभी अपन कर लेते हैं मॉनिटर की अनबॉक्सिंग। तो भैया एक ये है पावर केबल और ये है डिस्प्ले केबल और ये है हॉट की पक G2 होता है कुछ, देखेंगे। और क्या है, टाइप सी केबल, और क्या है HDMI, ऑनलाइन वारंटी कार्ड, ये क्या है कुछ, और ये है पीछे मॉनिटर के लगाने का केबल हाइड करने के लिए, तो ये चीज़ है। ये है मॉनिटर का स्टैंड, ये है उसका पैर जिसको अपन लगाएंगे यहाँ, उसको कर देंगे टाइट। अब बारी मॉनिटर की। ये है मॉनिटर, कितने इंच का, 32 इंचेस। अरे बाप रे, कमर टूट गई, तो वैसे ही बीमार हूँ, पर ये भी इम्पोर्टेंट है। अभी लगा लेते हैं पीछे सारा ताम झाम इसके। ये है वो क्या बोलते हैं इसको, हॉट की पक G2, मेनली कहीं के लिए मॉनिटर का मेन्यू वगैरह सब एडजस्ट करने के लिए अलग से दी है सिस्टम। अच्छा, ये मॉनिटर में एक और चीज़ है, अभी मुझे पता चली कि हम एक ही मॉनिटर में 2 सिस्टम कनेक्ट कर सकते हैं, KVM स्विच करके समथिंग है, तो उसमें हम एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम पे स्विच कर सकते हैं बिना HDMI केबल चेंज किए। तो है कुछ सिस्टम, देखना पड़ेगा, तो अच्छा है, इजी हो जाएगा। ये सिस्टम को भी और ये सिस्टम को भी एक साथ हम ऑपरेट कर सकते हैं अभी के लिए, बाद में तो फिर टेबल लगानी पड़ेगी। बाय द वे, इस मॉनिटर की एक और अच्छी चीज़ है, अभी दिखाता हूँ। यही नहीं, अभी और सुनिए। नए सिस्टम के लिए नया माउस भी मंगाया है अपन ने। ये है लॉजिटेक का मास्टर 3S, इसकी फर्स्ट सीरीज जो थी आई थिंक मास्टर समथिंग ये वाला, तो वो मैं भी यूज़ करता था और काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड था, तो इस बार सोचा कि ये वाला लिया जाए। तो ये अपन ने लिया माउस और कीबोर्ड भी तो चाहिए। कीबोर्ड है कौन सा है, लॉजिटेक का G512 कार्बन, ये है मैकेनिकल कीबोर्ड और रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे थे इसके। तो ये लास्ट वाला भी मेरा जो कीबोर्ड है वो लॉजिटेक का प्रोडिजी समथिंग
तो उससे भी मैं सेटिस्फाइड था। तो लॉजिटेक जिंदाबाद। अब क्या, इसको भी ओपन कर लेते हैं, देख लेते हैं कैसा है। अभी तक ओपन ही नहीं किया है, कब का आके रखा है। सो अनबॉक्सिंग। तो भैया ये है अपना न्यू कीबोर्ड और इसकी बटन की साउंड कुछ ज़्यादा ही अच्छी है, क्या बात है। और यहाँ पे एक USB का पोर्ट भी है और उसका बाईपास यहाँ से है, तो दोनों लग जाएंगे तो ये भी वर्क करेगा। एंड ये RGB है, तो अभी जब सिस्टम चालू करेंगे तो ये भी व्यवस्था दिखाएंगे आपको कैसे काम करती है तो काफ़ी तगड़ा वैसे। ये अपना माउस है जो लॉजिटेक का, फोकस कर। ये जो है, ये जो मेरा ओल्डर वर्जन है माउस का, उससे थोड़ा सा छोटा है बट कंफर्टेबल है पकड़ने में। सो देर तक एडिटिंग करने में हाथ नहीं दुखेंगे, तो वर्थ है जिस प्राइस में ये लिया है। और ये उसका वो है, क्या बोलते हैं, ब्लूटूथ रिसीवर, तो ये भी लग जाएगा सिस्टम में। खैर अब यार, पहले मैंने सोचा कि ब्लूटूथ कीबोर्ड ले लूँ, बट वो थोड़ा कुछ ज़्यादा ही महंगा आ रहा था, तो हमने वो प्लान ड्रॉप कर दिया। तो इसलिए ये भी वैसे थोड़ा सस्ता तो है नहीं, बट चीज़ अच्छी चाहिए तो थोड़ा दाम तो देना पड़ता है। बात तो सही है। एंड भैया अपन ने अपनी टेबल के लिए एक दरी भी बिछाई है, बिछाई नहीं है, मंगाई है, क्या बोल रहे हैं। ये है वो दरी जिस पे हम अपन रखेंगे कीबोर्ड और माउस। बहुत गंदी स्मेल है। थोड़ा सा डुअल मॉनिटर का सेटअप कर लें, थोड़ा देखना पड़ेगा कि कहाँ HDMI लगानी है और या फिर डिस्प्ले पोर्ट लगाना है, क्या लगाना है वो तो देख लूँ। और फिर उसके बाद हम चालू करते हैं अपना सिस्टम। 24 hours later. तो भैया अब बारी है हमारे पार्ट 3 की, जो है विंडोज़ इंस्टॉलेशन एंड मदरबोर्ड का बायोस अपडेट। जैसे पीछे आप देख सकते हैं कि विंडोज़ हम ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं, पर अब कहानी ये है कि हमने इसको इंस्टॉल किया कैसे। वो हमने किया इस पेन ड्राइव के थ्रू। ये है 16 GB की सैंडिस्क की पेन ड्राइव, आप 8 GB की पेन ड्राइव भी ले सकते हो। तो सबसे पहले हम गए माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे, वहाँ से हमने इंस्टॉल किया विंडोज़ 10 प्रोफेशनल इस पेन ड्राइव में एंड इसको एक बूटेबल पेन ड्राइव बनाया। फिर उसके बाद हमने अपना सिस्टम किया बूट। उसके बाद अपने आप ये पेन ड्राइव रीड होगी एंड विंडोज़ इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा। इन केस अगर ये पेन ड्राइव रीड नहीं होती है तो आप मदरबोर्ड के बायोस में भी जाके इस पेन ड्राइव को रीड कर सकते हो। कोई भी आप एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो वैसे ही इसको भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये हो गई कहानी हमारे विंडोज़ इंस्टॉलेशन। उसके बाद बारी थी हमारे मदरबोर्ड के बायोस अपडेट की। तो इसमें थोड़ा ओल्ड वर्जन का बायोस डला हुआ था। हमने लेटेस्ट वर्जन जो अभी जनवरी में आया है वो हमने किया आसूस की वेबसाइट से डाउनलोड, उसको भी हमने डाला पेन ड्राइव में। उसके बाद हमको फिर दोबारा जाना पड़ा अपने मदरबोर्ड के बायोस में। वहाँ पे हमने इसको किया रीड पेन ड्राइव को एंड फिर वहाँ से अपने आप बायोस हो गया अपडेट। सिंपल। अब इसमें एक ध्यान रखने वाली चीज़ ये है भाइयों एंड बहनों कि जब भी आपका बायोस अपडेट हो रहा हो तो आप ये कोशिश करें कि आपका सिस्टम बंद ना हो किसी भी तरीके से, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। तो भैया ये थी कहानी विंडोज़ इंस्टॉलेशन की एंड बायोस अपडेट की। अब पेश खिदमत है हमारा न्यू PC।